अगर आपको स्पाइसी क्रीमी और गार्लिकी फ्लेवर पसंद है ना, तो ये स्पाइसी क्रीमी गार्लिक स्पेगेटी आपको बहुत पसंद आएगी। मैंने इसमें फ्रेश क्रीम, थोड़ा सा क्रीम चीज़ ऐड किया है। क्रीम चीज़ टोटली ऑप्शनल है, मैंने सिर्फ चीज़ी फ्लेवर के लिए ऐड किया था। लेकिन चिली ऑयल डेफिनेटली ऐड करना, क्योंकि ऑनेस्टली चिली ऑयल इस रेसिपी की जान है। अगर आपको क्विक एंड ईजी रेसिपीज़ पसंद है तो इसे सेव करना। एग्जैक्ट मेजरमेंट आपको कैप्शन में मिल जाएंगी।